आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे वीडियो को पूरा देखें, पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने के लिए नीचे बने रेड बटन पर क्लिक कर दें और इसके बाद इस बेल पर भी क्लिक कर दें, जिससे कि आपको हमारी वीडियो के अपडेट लगातार मिलते रहें। सर्दी खांसी से तुरंत राहत दिलाते हैं ये घरेलू नुस्खे। फ्रेंड्स, ठंड के मौसम में बैक्टीरिया और वायरस तेज़ी से फैलते हैं। इनके कारण सर्दी जुकाम जैसी हेल्थ प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है, लेकिन कुछ घरेलू नुस्खे ऐसे हैं जिनसे हम सर्दी खांसी से तुरंत आराम पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं 10 ऐसे आसान से उपाय। तुलसी। 1 कप गर्म पानी में 5 से 6 तुलसी की पत्तियां उबाल ले। इसे ठंडा करके दिन में 2 से 3 बार पिए। नेक्स्ट टॉपिक है मेथी का दाना। मेथी के दानों को पानी में उबालकर दिन में 2 बार पिए, फ़ायदा मिलेगा। नेक्स्ट टॉपिक है 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर मिलाकर चाटें। ऐसा दिन में 2 बार करने से सर्दी खांसी दूर होगी। नेक्स्ट टॉपिक है अदरक। 1 चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप पानी में उबालकर पिए, या इन्फेक्शन और वायरस से बचाता है। हल्दी। सुबह शाम हल्दी पाउडर दूध में मिलाकर पिए, इससे बैक्टीरिया और वायरस में राहत मिलती है। गुड़। फ्रेंड्स, एक गुड़ और अदरक को पीस लें। इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर गर्म कर लें। इससे दिन में 2 या 3 बार खाएं, राहत मिलेगी। नेक्स्ट टॉपिक आधा कप अंगूर के जूस में आधा चम्मच पानी मिलाकर सुबह शाम पिए, राहत मिलेगी। शहद, अदरक, नींबू पानी। हनी, जिंजर, लेमन एंड वाटर। 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप गुनगुने नींबू पानी में मिलाकर पिए, फ़ायदा मिलेगा। किशमिश और अदरक। आधा मुट्ठी किशमिश को 1 चम्मच अदरक पाउडर में उबाल कर पिए, आराम मिलेगा। नींबू पानी और किशमिश, लेमन वाटर एंड रेजिन्स। 1 मुट्ठी किशमिश पानी में उबाल ले। इसमें आधा चम्मच नींबू पानी मिलाकर दिन में 2 बार पिए। फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इस लाइक बटन पर क्लिक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे बने रेड बटन पर भी क्लिक कर दें।